Hello guys, you're welcome to Nunia's English classes. Today we'll do second half of an elementary school classroom in a slum. So to begin with, let's see the rhyme scheme of the third standard. Last word is example and we'll denote it with A. Moving to next, steel, new sound, new letter. Next one is halls, alls, again, new sound, so new letter. Children, un, new sound, again. Steel, e, new sound. Storms, again new sound, so new letter. Slum, new sound, new letter. Doom, again. So in all the 8 lines of this stanza, there is no repetition of the ending sound units. All are unique and different. So A, B, C, D, E, F, G, H. It's not a rhymed verse now, the basis of this one. Second thing, the previous two stanzas we saw, the length of the lines was almost similar. But in this stanza, we find this is the longest line and these two lines are comparatively shorter. So we can say this particular stanza falls in the category of free verse. When in the next video we'll see the analysis of this poem, I'll give you the detail of the whole poem, whether it is to be called the free verse or the blank verse. We'll see in the next one. Now let's begin with the explanation. So Stephen Spender says that surely Shakespeare is wicked. Shakespeare, he means by this word the photo frame which is hanging in the classroom of slum children. That is wicked. Wicked, morally wrong or evil. He says the photo frame of William Shakespeare, the bust which is hanging in the slum classroom, is not appropriate for slum children. That's why he says that it is morally wrong. Why this is morally wrong? Because William Shakespeare is a symbol of high profile, high social status, whereas these children suffer from poverty. इनके पास किसी प्रकार का अवसर है ही नहीं जिंदगी के अंदर, और विलियम शेक्सपियर एक बहुत बड़ी हस्ती के रूप में जाने जाते हैं, तो दोनों के बीच में गैप बहुत ज्यादा है. अब ये लोग विलियम शेक्सपियर को नहीं समझ पाएंगे, या अगर उसकी तरह बनने की कोशिश करेंगे तो कुछ गलत होगा. क्या गलत होगा आगे देखते हैं. मैप इज अ बैड एग्जाम्पल. इनके लिए जो मैप है विच इज हैंगिंग अगेंस्ट द वॉल ऑफ द क्लासरूम इज अ बैड एग्जाम्पल. It's not suitable for these young children. क्यों suitable नहीं है? क्योंकि map that is rich in the worldly information. दुनिया में जो भी कुछ है, वो सभी चीजें इस map के अंदर mention की गई हैं. लेकिन इन बच्चों की जिंदगी कितने दायरे में सिमटी हुई है? इनके slum के जो घर हैं, फिर इनके school और जिन गलियों में ये घूमते हैं, इससे ज़्यादा इनको पता ही नहीं दुनिया में क्या है. तो इस map में जो-जो चीजें mention की गई हैं, उनका फायदा क्या है इनको बताने का? या तो इनको अपने दायरे से बाहर निकालिए, पूरे बाहर ले जाकर कि इनको एक्सपोज दीजिए उस चीज का. लेट देम हैव एन एक्सपोजर ऑफ दोज थिंग्स, अदरवाइज रिमूव दिस मैप. दिस इज द मीनिंग ऑफ स्टेफन स्पेंडर. विद शिप्स, पानी की जो जहाज हैं, उनकी फोटो लगी हुई है, वो भी इनके लिए काम की नहीं है. सन, द राइजिंग सन की जो फोटो है, डॉन की जो फोटो है, that is also inappropriate in the case of the slum classroom. Then love, जितने भी पिक्चर दिखाई गई हैं और जो प्रेम दिखाया गया है कई पिक्चर्स के अंदर, वो कहता है कि सारी की सारी जो तस्वीरें यहाँ पे लगाई गई हैं, वो बेमेल हैं, they are matchless. Matchless क्यों हैं? कि इनका कोई मैच नहीं है इन बच्चों की जिंदगी से. इन बच्चों की जिंदगी एकदम से अंधेरे के अंदर है, और ये सारी की सारी जो पिक्चर्स दिखाई गई हैं यहाँ पे, पेंटिंग्स लगाई गई हैं, वो बहुत ज्यादा रिच क्वालिटी को रिप्रेजेंट करते हैं. इसलिए वो कहता है कि विलियम शेक्सपियर विकेड है और एक मैप बैड एग्जांपल है, और ये सारी चीजें क्या करती हैं? दे विल अटेम्प्ट, इफ यू कीप दीज फोटोज हैंगिंग इन देयर क्लासरूम, व्हाट विल हैपन, व्हाट विल बी द एंड रिजल्ट. किस चीज का नतीजा निकलेगा? इनका नतीजा ये होगा कि दीज थिंग्स विल अटेम्प्ट, दीज फोटोज विल क्रिएट, ट्रिगर a craving and desire in the heart of these children to enjoy such type of the glorious life.
अब एजुकेशन है नहीं इनके पास तो ग्लोरियस लाइफ नहीं हो सकता, पैसा भी नहीं है, इकोनॉमिकली दे आर वेरी पुअर, तो फिर जिंदगी के ऐशो आराम ग्लोरी कहां से आएगी? तो क्या करेंगे? दीज चिल्ड्रन विल अडॉप्ट द रॉन्ग पाथ इन लाइफ, दे विल डिविएट फ्रॉम द राइटियस पाथ एंड दे विल बिकम क्रिमिनल्स। इसलिए बेहतर है या तो आप इन बच्चों को अपॉर्चुनिटीज दीजिए ताकि वो भी शेक्सपियर की तरह बन सके, ताकि वो भी इस पूरी दुनिया के अंदर घूम सके जो कि नक्शे के अंदर दिखाई गई है, वो भी बड़े बड़े जो व्हीकल्स, नए व्हीकल्स, अल्ट्रा मॉडर्न व्हीकल्स है उनमें सफर कर सके और प्राकृतिक माहौल में रह सके और पूरी दुनिया उनको भी प्रेम कर सके। अगर इतना कर सकते हैं तो ये फोटो ठीक है, ये नहीं कर सकते तो ये फोटो गलत है और इनको उतार दीजिए। दिस इज वॉट विलियम स्टेफन स्पेंडर मीन्स टू से। Then he says, for lives that slightly turn in their cramped halls from fog to endless night. Actually, यहाँ पे देखिए, बड़े यूनिक तरीके से स्पेंडर है वो हमसे एक क्वेश्चन पुट अप करते हैं। कहता है, for lives that slightly turn in their cramped halls from fog to endless night. एक क्वेश्चन है हम लोगों के लिए, especially to the authorities, governmental authorities, social leaders and all the influential people in the society is posing a question. कहता है ये जो सारी चीजें आपने की हैं, ये जो मैप लगाए हैं, फोटो लगाई हैं, ये क्या उन जिंदगियों के लिए अच्छी है? For lives, lives stands for the slum children, life of the slum children. क्या उन slum children के लिए ये सही है जिनकी जिंदगी slightly turned into their cramped halls, जो कि छोटे छोटे घरौंदों में रहते हैं, मकान में ढंग के नहीं, छोटे छोटे घरौंदों में रहते हैं और इनकी जिंदगी वहीं उन घरौंदों से निकलती है और उन घरौंदों में ही वापस चली जाती है। दे कम आउट फ्रॉम देयर हाउसेस एंड दे गो बैक टू देयर हाउसेस, बियॉन्ड दैट दे नो नथिंग, फ्रॉम फॉग टू एंडलेस नाइट। और वो जिस एरिया में रहते हैं दैट इज अंडर द कवर ऑफ पॉल्यूशन एंड फॉग एंड स्मॉग, दैट इज समथिंग दैट keeps blanketing the area where they are living, और रात को अंधेरा है, इनके दिन में भी सूरज के दर्शन नहीं होते हैं, यानी इनकी रात तो अंधेरी है ही है, इनका तो दिन भी अंधेरे से डूबा हुआ है। तो इस परिस्थिति के अंदर क्या ये अच्छा है कि ये सारी चीजें उनके क्लासरूम के अंदर प्रदर्शित की जाए? Indirectly he wants to say that this is something very inappropriate. On their slag heap, these children wear skins peeped through by bones and spectacles of steel with mended glass. इसमें हम इनको यू जोड़ करके देखेंगे कि on their slag heap, यहां पे कॉमा लगा हुआ है, इस लाइन को छोड़ करके on the slag heap और डायरेक्टली इसको फिर यहां कॉमा लगा हुआ है, तो हम इस लाइन को एक बार पढ़ करके देखते हैं यहां से, क्योंकि बीच में जो लिखा हुआ है ये थोड़ा सा एक इंफॉर्मेशन दी गई है, इसको हम बाद में टैकल करते हैं, पहले यू समझे। On their slag heap, the heap of the waste, जो कूड़ा करकट का ढेर है जहां पर वो रहते हैं, on their slag heap, like bottle bits on stones, ये बच्चे जहां पर रहते हैं गंदगी और कूड़े करकट के ढेर के ऊपर, इनके हालात कैसे हैं? इनके हालात ठीक वैसे ही हैं जैसे कोई बोतल किसी पत्थर से लग करके टूट जाए और उसके शीशे बिखर जाते हैं, ठीक ऐसे ही शीशे जैसी, टूटे हुए शीशे जैसी बिखरी हुई इनकी जिंदगी है स्लम के अंदर। और क्या है इनका? दीज चिल्ड्रन वेयर स्किन्स पीप्ड थ्रू बाय बोन्स। और ये जो बच्चे हैं, इफ यू लुक एट द फिजिक एंड द बॉडी ऑफ दीज चिल्ड्रन, देयर फिजिक इज रिड्यूस्ड टू अ स्केलेटन, ये कंकाल हो गए हैं। और इसलिए कहता है कि वेयर स्किन्स, हम कपड़े पहनते हैं, चमड़ी पहनते थोड़ी हैं, लेकिन वो कहता है ऐसा लगता है जैसे उन्होंने चमड़ी को ओढ़ रखा हो, क्योंकि वो हेल्दी नहीं, उनका क्या होता है पीप थ्रू बाय बोन्स, उनकी जो अंतड़ियां हैं, जो हड्डियां हैं, वो उस चमड़ी से बाहर झांक रही हैं, यानी इतने कंकाल की तरह दुबले पतले हैं, ऐसा लगता है कि उनके बदन के ऊपर मांस है ही नहीं, मांसल देह ही नहीं है उनकी। तो इसलिए कहता है कि दीज चिल्ड्रन वेयर स्किन्स पीप थ्रू बाय बोन्स एंड स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास, they are having low eyesight, इनकी नजरें भी खराब हैं और इतने गरीब हैं कि ये अपने स्पेक्स तक नहीं खरीद सकते हैं। जो रिच लोग होते हैं वो अपने स्पेक्स को डिस्कार्ड कर देते हैं, when they get broken they discard their specs, these young children they pick up those specs and then put on and then thus they go on in their life. तो ये बड़ी prideful condition इन बच्चों की यहां पे project की गई है। All of
of their time and space are foggy slum. Or Stephen Spender कहता है, this is not the only generation of the slum which is facing all these things. All their time and space are foggy slum. Time, whether their forefathers or they themselves. पीढ़ियों से यही हालात है. इनका time foggy slum रहा है, dark में रहे हैं. Or space, whether they are in Delhi or they are in Mumbai or any other big and metropolitan cities, चाहे वो स्टेफन स्पेंडर के अपने कंट्री के अंदर हो या इंडिया में, देश के किसी भी कोने में हो, धरती के किसी कोने के अंदर चले जाएं, ये जो स्लम ड्वेलर्स हैं, इनके हालात एक जैसे हैं. दुनिया के नजारे बदल जाते हैं, दुनिया की नीतियां बदल जाती हैं. अगर कुछ नहीं बदलता तो इन बच्चों का भाग्य नहीं बदलता है, चाहे वो अमेरिका में हो, भारत में हो, चाइना में हो, जापान में हो, चाहे रशिया के अंदर हो. तो इसलिए कहता है देयर ओल्ड टाइम एंड स्पेस आर फॉगी स्लम, दे आर इन डार्क. सो ब्लॉट देयर मैप्स विद स्लम्स एज वी हैज डूम. यहां वो अपील करता है, स्टेफन स्पेंडर अपील्स टू द इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ द सोसाइटी, पॉलिटिकल लीडर्स, सोशल रिफॉर्मर्स, देन scholars and the rich people. He says that now this is high time to come forward, join hand, and then launch a tidal campaign to do something so that we can elevate the living standard of these children. Aur karna kya hai? Blot. Yahan pe ye jo word hai, iske do meaning hai. Ek to blot ka matlab hota hai ki kisi bhi cheez ko smudge kar dena, yani usko kaale poch dena uske upar. Lekin ye galat ho jayega isme. Iska dusra meaning hota hai, jaise hum pen ke upar पेन, फाउंटेन पेन से लिखते हैं और एक्स्ट्रा इंक अगर डल जाती है कागज के ऊपर तो हम स्पंज से उसको सोख लेते हैं. यहां ये मीनिंग निकलेगा इस ब्लॉट का, मींस टू सक अप. सो ब्लॉट देयर मैप्स, उनका जो मैप है, उनका कौन सा मैप है जिसके ऊपर झुग्गी झोपड़ी ही झुग्गी झोपड़ियां रखी हुई है, मेंशन है. तो कहता है इनका जो मैप है उसके ऊपर से जो स्लम है उनको सक अप कर लीजिए, मींस लेट्स कम टूगेदर, जॉइन हैंड एंड देन वाइप All these slums from the face of this earth, as big as doom. जैसे प्रलय आती है तो वो लंबे चौड़े एरिया के अंदर एक सफाई कर देती है, साफ कर देती है, जो भी सामने आता है उसको साफ कर देती है. ठीक ऐसे ही एक बहुत बड़ी मुहिम चलानी पड़ेगी हम लोगों को. We have to launch a very big campaign to clean up this earth from the slums, so that we can also contribute something to elevate and to uplift and upgrade the lives of these slum children. So this was stanza number 3. Now we'll move to stanza number 4. See the rhyme scheme of the fourth stanza. So last word is visitor and we denote it with A. Next one is windows, new sound. Like earlier all the stanzas, catacombs, again new sound, so new letter. Town, new sound. World, new sound. Tongues, again new sound. And open, new sound. And sun, again new sound. So once again we saw that there is no particular pattern getting created. So and line also, you can see the length of the line also varies too much in this case. So we put this stanza in the case of free verse. Now let's see the explanation. Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window, and these windows that shut upon their lives like catacombs. Spender says that in slum schools, the teaching learning process takes place in certain cases only. And what are those certain cases? जब कभी भी स्कूल कैंपस के अंदर कोई गवर्नर मींस कोई गवर्नमेंट अधिकारी आ जाता है, इंस्पेक्टर कोई एजुकेशनल अथॉरिटी आती है, विजिटर कोई सोशल एक इन्फ्लुएंशियल लोग आ जाते हैं, जो विजिटर होते हैं, प्रभावशाली लोग होते हैं. व्हेन दे कम टू विजिट द स्कूल कैंपस देन ओनली टीचर टीच इन द क्लासेस. दिस मैप बिकम्स देयर विंडो. तब ये जो मैप है ये उनकी विंडो बन जाता है. मींस दे आर टॉट द थिंग्स विच आर मेंशन्ड इन दिस मैप एंड थ्रू दिस मैप द चिल्ड्रन ट्राई टू लर्न समथिंग विच इज
in this world. इस प्रकार से ये मैप उनकी ये विंडो बन जाती है. एंड दीज विंडोज, वो जो छोटी छोटी खिड़कियां दीवारों में लगी हुई है, उस क्लासरूम में जो लगी हुई है, वो विंडोज क्या है? दैट शट अप ऑन देयर लाइव्स लाइक कैटाकॉम्ब्स. वो क्लासरूम, स्टेफन स्पेंडर ये कहते हैं कि द क्लासरूम ऑफ स्लम स्कूल्स आर नॉट इन द रियल सेंस द क्लासरूम्स, दे आर जस्ट लाइक द कैटाकॉम्ब्स. कैटाकॉम्ब्स द अंडरग्राउंड शॉर्ट ग्रेव्स, जो जमीन के अंदर छोटी छोटी कब्रें होती हैं. ठीक कहता है कि इसी प्रकार से ये क्लासरूम्स इनकी कब्र है. कब्र किस मायने में? कब्रों में डेड बॉडीज को दफनाया जाता है और इन क्लासरूम में इन बच्चों का टैलेंट दफन हो गया है. दैट्स व्हाई ही कॉल्स दोज क्लासरूम्स कैटाकॉम्ब्स. उनका टैलेंट है वो बिल्कुल खत्म हो गया है. ब्रेक और ब्रेक ओपन. नाउ ही अपील्स टू द पीपल, सेज दैट ब्रेक और ब्रेक ओपन. क्या ब्रेक करें? लेट्स ब्रेक द बाउंड्रीज, द लिमिटेशंस दीज यंग चिल्ड्रन आर इन, दे आर बाउंड बाय. उन बाउंड्रीज को ब्रेक कर दीजिए, इनकी सीमाओं को तोड़ दीजिए. टिल दे ब्रेक द टाउन, अगर हमने ये नहीं किया. ही इज गेटिंग अ लिटिल बिट कंडीशनल ओवर हियर, सेज दैट इफ वी डू नॉट ब्रेक द लिमिटेशंस ऑफ दीज यंग चिल्ड्रन, देन दीज स्लम चिल्ड्रन विल ब्रेक द टाउन. कैसे? दे विल कीप इंक्रीजिंग इन द नंबर. जो स्लम चिल्ड्रन है उनकी संख्या बढ़ती चली जाएगी. द साइज ऑफ द स्लम्स विल बिकम बिगर एंड बिगर एंड द डे विल कम व्हेन द स्लम विल स्पैन ओवर द होल टाउन. द होल टाउन विल कन्वर्ट इनटू अ बिग स्लम. तो इसलिए इससे पहले कि स्लम्स हमारे पूरे देश को, बड़े बड़े शहरों को निगल जाए, आइए सभी मिलकर के इन बच्चों की परिस्थिति को और अच्छा करें, इनको अपॉर्चुनिटीज प्रदान करें, ताकि ये भी पढ़ लिख करके एंड दे ऑल्सो कैन बिकम द पार्ट ऑफ द मेन स्ट्रीम ऑफ द सोसाइटी. एंड शो द चिल्ड्रन टू ग्रीन फील्ड्स. हाउ कैन वी एलिवेट देयर स्टैंडर्ड? हाउ कैन वी इंप्रूव और हेल्प इंप्रूव द लाइफ्स ऑफ दीज पीपल? ओनली वन थिंग इज देयर इन आवर हैंड, एंड दैट इज गिविंग देम अपॉर्चुनिटी टू स्टडी मोर एंड मोर. And show the children to green fields. अभी वो polluted area में रहते हैं, गंदे area में रहते हैं, dirt and squalor, which is found all around their slums, ऐसा उनका जीवन है. तो उनको green fields में ले चलते हैं. Let's take them out into the open and natural environment and make their world run azure. और उनकी जो दुनिया है वो अंधकार से निकाल करके, वो जो fog है और वो जो night का अंधेरा है, रातों का अंधेरा है, उससे इनको निकाल करके और खुले आसमान के नीचे ले चले, जहां पर जो आसमान है वो एकदम साफ है, सुनहरा, स्वच्छ है, एकदम से ब्राइट ब्लू, अजूर, ब्राइट ब्लू, क्लियर, विदाउट एनी स्पेक ऑफ पॉल्यूशन. सो लेट्स टेक देम इनटू द ओपन एरियाज, नेचुरल एरियाज ऑन गोल्ड सैंड्स, और उनको भी सुनहरी मिट्टी के ऊपर दौड़ने का अवसर दें. अभी तो वो गंदी जमीन के ऊपर रहते हैं, उनको भी प्राकृतिक माहौल में लेकर के चले. सी सैंड, वैसे अगर देखा जाए तो सेंट का प्लूरल नहीं होता है, और अगर हम इसका प्लूरल करते हैं, सो सेंट्स मींस ए वेरी वाइड एंड वेरी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेच ऑफ द सेंट. बहुत बड़ा जो जमीन का टुकड़ा है उसको हम सेंट्स बोल सकते हैं. एक प्रकार से जिसको हम मरुस्थल बोलते हैं वो सेंट्स बोल सकते हैं, अदरवाइज नॉर्मल तौर पर हम सेंट ही बोलते हैं. तो इसका मतलब क्या है? लेट गिव देम चांस टू एक्सप्लोर एज मच एज दे कैन इन दिस वर्ल्ड. If we can do this much, we can really help them out of the hideous situation they are living in now. And let their tongues run naked. Their tongues run naked means give them opportunity as much as they can read the books. Tongue run naked into books ka matlab hai, give them as much opportunity, as many opportunities as we can to study the books. Jitna ho sake utne inko books padhne ke mauke diye jaye. And white and green leaves open. Aur ye jo white leaves hain, white leaves stand for the pages of books. And green leaves stand for the natural environment. Aur do cheeze mil karke unke zindagi ke darwaze khol denge. Wo do cheeze kya hain? Kitabein aur prakritik mahol. History there whose language is the sun.
क्यों ये क्यों करें, प्राकृतिक माहौल क्यों दें, क्योंकि प्रकृति भी एक टीचर होती है, नेचर इज आल्सो अ टीचर. व्हेन दे विल कम इन द कांटेक्ट ऑफ नेचर दे विल लर्न सो मेनी थिंग्स. व्हेन दे विल रीड द बुक्स दे विल लर्न सो मेनी थिंग्स फ्रॉम द आइडियाज गिवन बाय द ग्रेट स्कॉलर्स हु रोट दोस बुक्स. तो कहता है हिस्ट्री देयर हुज लैंग्वेज इज द सन, और इतिहास उन्हीं का होता है, या कहें हिस्ट्री इज क्रिएटेड बाय ओनली दोज पीपल हुज लैंग्वेज इज सन. जो बहुत अच्छे कम्युनिकेटर होते हैं, और कम्युनिकेशन किसका होगा, जिसके पास नॉलेज होगी. सिंपल लैंग्वेज में कहें तो यह है कि जिन लोगों के पास नॉलेज है वही लोग इतिहास रचते हैं. तो आइए, स्टीफन स्पेंडर कहते हैं कि आइए, लेट्स कम फॉरवर्ड, जॉइन हैंड्स टुगेदर एंड डू समथिंग फॉर दीज स्लम चिल्ड्रन टू इंप्रूव एंड अपलिफ्ट देयर लिविंग स्टैंडर्ड. लेट देम हैव द अपॉर्चुनिटीज वेयर दे कैन एक्सप्लोर देमसेल्व्स, दे आल्सो कैन बिकम द पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी एंड इन प्लेस ऑफ बीइंग पैरासाइट, परोपजीवी होने की बजाय ये क्या हो जाए, दे आल्सो कैन बिकम द कंट्रीब्यूटर in the growth of this their country as well as the whole world. So this was the whole point. Let's have a brief idea about the third and fourth stanza. Third stanza ke andar humne dekha ki Stephen Spender kehte hain ki William Shakespeare hai wo ek wicked example wicked ke roop mein liya gaya hai, wo immoral picture hai, wahan par nahi honi chahiye. क्यों, वो कारण हमने जाना कि ये लोगों को, इन छोटे छोटे बच्चे हैं जो स्लम के बच्चे हैं, इनको अपने रास्ते से भटका देंगे. ये मैप है, ये भी एक गलत एग्जाम्पल है, मैप यहां पर नहीं होना चाहिए. या तो इन बच्चों को ये मैप जितना मेंशन कर रखा है उस दुनिया का आभास करवाइए, या इसको यहां से हटा दीजिए. दूसरा, जो शिप्स हैं और जो सीनरीज हैं वो सारे की सारी चीजें गलत हैं. क्यों, कि वो जो सारी की सारी चीजें हैं वो सिंबल किस चीज का है, वो जिंदगी में ग्लोरी, वो जिंदगी के अंदर रिचनेस, वो जिंदगी की ग्रोथ का प्रतीक है. और ये बच्चे उसी स्टैंडर्ड को जीने की अगर कोशिश करेंगे तो ना तो इनके पास एजुकेशन है ना इनके पास पैसा है, तो क्या करेंगे कि ये क्रिमिनल हो जाएंगे, ये अपने रास्ते से भटक जाएंगे और क्रिमिनल हो जाएंगे. तो इसलिए अच्छा है कि इनको या तो मौका दिया जाए. और फिर उनकी जिंदगी कैसी है, एक टूटे कांच की तरह उनकी जिंदगी है. अब फोर्थ में जब आते हैं, हमें पता चलता है कि स्कूल्स के अंदर पढ़ाई यदाकदा ही होती है, सर्टेन ऑकेजन्स के ऊपर होती है. वो कब होती है, जब या तो कोई गवर्नमेंटल अथॉरिटीज वहां पर आती हैं विजिट करने के लिए, या कोई एजुकेशनल अथॉरिटी इंस्पेक्शन करने के लिए आती हैं, या फिर कोई सोसाइटी से बहुत नामचीन और बड़े प्रभावशाली व्यक्तित्व के जो धनी होते हैं लोग, वो जब कैंपस में आते हैं तभी उनकी पढ़ाई होती है. और स्टीफन स्पेंडर कहते हैं कि दिस इज हाई टाइम, हम लोगों को सोचना पड़ेगा इन बच्चों के लिए, अगर हमने नहीं सोचा तो ये पूरी दुनिया के ऊपर कब्जा कर लेंगे, ये पूरी दुनिया को स्लम बना करके छोड़ देंगे. और इसलिए बेहतर है कि आइए हम सब मिलकर के और इनको अवसर प्रदान करें और इनके जीवन का उत्थान करने के लिए कुछ ऐसी योजना बनाएं. दे ऑल्सो कैन बिकम द मेन पार्ट ऑफ द सोसाइटी, दे ऑल्सो कैन बी द पार्ट ऑफ द मेन स्ट्रीम ऑफ द सोसाइटी एंड कंट्रीब्यूट टूगेदर. क्या पता कि कल आने वाले टाइम से यही कोई बच्चा स्लम डॉग साबित हो जाए. और स्लम डॉग मैंने मूवी देखी है कि किस प्रकार से बच्चे वहां से निकल करके अपना नाम करते हैं. क्या पता इन्हीं बच्चों में से कोई ना कोई आईएएस बन सकता है, आईपीएस बन सकता है, बहुत बड़ा पॉलिटिकल लीडर बन सकता है, कोई साइंटिस्ट बन सकता है. एंड यू विल सी दे विल स्टार्ट क्रिएटिंग देयर हिस्ट्री. जब इनके पास नॉलेज होगा तो ये बच्चे दबे कुचले नहीं रहेंगे, दे विल स्टार्ट क्रिएटिंग देयर ऑन हिस्ट्री. सो दिस वॉज आवर पॉइंट. नाउ वी विल सी द greater part of this poem, you can say the analysis, analytical part of this poem in the next video, jahan par main aapke sath discuss karunga poetic devices ke bare mein, aur jo poetic apna analysis hota hai, critical appreciation hoti hai, wo part bada zaruri hai is poem ko gehre se samajhne mein, kyunki is poem ke ek ek shabd bada mahatvapurna hai. That's why it took a little bit long time. So I'll be creating the third video very soon. Till that, keep watching, keep subscribing, keep sharing, and keep liking. Thank you so much.